चला रहीम भाई हाँ, क्या से बताओ मुझे पैसे सही बताओ। पैसे गलत ना भाई। अरे तुम मुझे जो है ना तो इसलिए मैं इधर को जो है ना थोड़ा सा खिला लगा बाकी वो तो आप है। वो आपकी मर्जी है भाई। हाँ मैं सोच रहा क्या बकने जाऊँ। फिर चले जाओ।